हे फूडीज, वेलकम बैक टू मसाला मंचीज। आज मैं लेके आई हूँ विंटर स्पेशल रेसिपी आदू पाक यानी कि अदरक पाक। सर्दी खांसी में अक्सर ऐसा आदू पाक बनाना बहुत ही आसान है, तो फिर चलिए जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है और चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करें और बाजू में रहे बेल आइकन को प्रेस करें। और हाँ, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आदू पाक बनाने के लिए 200 ग्राम जिंजर को मैंने छील लिया है। अब इसे हमें ऐसे ग्रेट करना है। मैंने यहाँ पर सारा अदरक ग्रेट कर लिया है। ऐसे ऊपर के छिलकों को हमें निकाल लेना है। अब पैन में 2 टीस्पून जितना घी लेंगे। घी गर्म हो जाए तब इसमें ग्रेटेड जिंजर यानी कि अदरक डालेंगे। इसे मीडियम स्लो फ्लेम पर इसका कच्चापन निकल जाए तब तक भून लेंगे। अदरक अच्छे से रोस्ट हो गया है और साइड्स में से घी भी अलग होने लगा है। इसे बॉल में निकालेंगे। अब इसी कढ़ाई में 100 ग्राम घी लेंगे। घी गर्म हो जाए तब इसमें 150 ग्राम ऐसी दरदरी सूजी जो आती है वो ऐड करेंगे। इसे हल्का सा गोल्डन कलर आए तब तक मीडियम स्लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। थोड़ी ही देर में सूजी ऐसा फूला फूला हो जाएगा और साइड्स में से घी भी अलग होगा। तब इसमें 100 ग्राम नारियल का बुरादा यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट ऐड करेंगे और 50 ग्राम बादाम की स्लाइसेस ऐड करेंगे। आप चाहे तो इसमें और ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करके 1-2 मिनट रोस्ट कर लेंगे। बादाम और नारियल अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब इसमें जो अदरक हमने रोस्ट किया था वो ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसे बॉल में निकालेंगे। अब 3 टीस्पून घी लेंगे। घी गर्म हो जाए तब इसमें 250 ग्राम गुड़ ऐड करेंगे। मीडियम स्लो फ्लेम पर गुड़ पिघल जाए तब तक इसे चलाएंगे। ऐसे गुड़ अच्छे से पिघल जाए और साइड्स में से ऐसे बबल्स होने लगे तब उसमें बनाया हुआ मिक्सचर ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम ऑफ करके इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्सचर ऐड करके तुरंत ही आपको गैस की फ्लेम ऑफ कर देनी, वरना आलू पाक जो है वो हार्ड बनेगा। ऐसा कोई भी मोल्ड या प्लेट को आपको घी से ग्रीस करके लेना है। इसमें बनाया हुआ आलू पाक का मिक्सचर ऐड करेंगे और इसका अच्छे से लेबलिंग कर लेंगे। आप चाहे तो इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स की स्लाइसेस डाल सकते हैं। मुझे ऐसा प्लेन ही पसंद है इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। ऐसे अच्छे से लेबलिंग हो जाए तब इसे स्क्वायर पीसेस में कट कर लेना है। अब इसे आधे घंटे तक सेट होने देंगे। आधे घंटे बाद ये अच्छे से सेट हो गया है और बहुत ही बढ़िया ऐसा हमारा आलू पाक बनकर रेडी है। बहुत ही हेल्दी और कम समय में बनने वाला ये आलू पाक आप भी ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और रेसिपी पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।